evaṁ sa janma patitaṁ bhava-vaitaraṇyām anyonya-janma-maraṇāśana-bhīta-bhītam paśyañ sva-para-vigraha-vaira-maitraṁ hanteti pāracara pīpṛhi mūḍham adya. My dear Lord, you are always transcendentally situated on the other side of the river of death, but because of the reactions of our own activity, we are suffering on this side. Indeed, we have fallen to the river and repeatedly suffering the pains of birth and death, eating horrible things. But now kindly look on upon us, not only upon me, but also upon all others who are suffering, and by your causeless mercy and compassion, deliver us and maintain us. So very prayers of Prahlad Maharaj, one after another. Actually, humko ye prarthna karna chahiye. Bhagwan ke samne aate hain, actually humko prarthna karna bhi malum nahi hai. Humko kya prarthna karna malum nahi hai. To ye jo Prabhupada ji ki jitne bhi hum kirtan hai, kyo hum acharya ke kirtan repeat karte hain? Because kya prarthna karna hai, wo likha hai usme. Hai na? Aur dusra usme rasa pura tatva theek hota hai. तत्व बिल्कुल ठीक होता है उसमें, ज्ञान पूर्ण होता है. और तीसरा चीज उसमें रसाभास नहीं होता. एक चीज होती है रसाभास, इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं जनरली आचार्य लोगों के गाने उनको रिपीट करना चाहिए, वो हमारे लिए अच्छा है. ये प्रहलाद महाराज की प्रेयर्स है. हाँ, ही सेज समथिंग वेरी नाइस इन द बिगनिंग. एवं स्वकर्मपतितम, भगवान मैं गिरा हूँ इस दुनिया में. पतितम मतलब गिरना, स्वकर्म अपने कर्म से. बहुत लोग ये प्रश्न पूछते हैं, भगवान ने मेरे को इस दुनिया में क्यों डाल दिया और इतना तड़प रहा हूँ मैं, कुछ नहीं कर रहे. नहीं नहीं नहीं, आप भगवान पे आरोप नहीं लगा सकते. आप अपने आप आयो. प्रभुपाद जी को कोई पूछा कि कृष्ण भगवान ने मेरे को इस दुनिया में क्यों डाला, प्रभुपाद जी ने बोला आपने उनको फोर्स किया, उनको मन नहीं था जा कि आप यहाँ आए. कह रहे जैसे गवर्नमेंट को थोड़ी इच्छा होती है लोगों को जेल में डालने की. कर्म ऐसे होते हैं, क्या करें, उसको डालना ही पड़ता है. तो सेम वे वी आर कमिंग टू दिस वर्ल्ड बिकॉज ऑफ अवर ओन, हम ही आए हैं खुद. ऐसा नहीं है भगवान ने आपको डाला, नहीं हुआ. तो ऐसे ही हम, वी आर नोटोरियस. देयरफॉर भक्त हमेशा हम्बल इस तरह रहता है. क्यों? बिकॉज ही नोस He was rejected. कभी होता है ना किसी संघ से बाहर निकलो, उधर से होता है, इस दुनिया में भी होता है. But the reason is what? He is, instead of serving, he is creating disturbance. कह रहे मंदिर में भी सेम है. So many time we tell some people, भाई आप यहाँ यहाँ नहीं रहो. क्यों? Because instead of serving, he is creating disturbance. So in the spiritual world also same principle. Anybody creating disturbance, he goes one circle behind, one circle behind. Goloka namne nijadham nitale tachasya devi mahesh haridham ishteshu. Char dham hai. So devi dham, mahesh dham, vaikunth dham and goloka dham. Correct? So we are in devi dham because we are not fit to be in higher dhamas. Otherwise after death you will be in higher dhamas. Agar hum yahan hain, so we are not fit to be in higher dhamas. So swakarma patitam. Jab bhi kuch dard hota hai, kuch headache hota hai, swakarma. Ye apne hi kuch purane karma hai. We have to suffer for that. Keh rahe? Kisi pe aarop lagane ki zarurat nahi hai. Generally log hota hai na, sochte hai, iske wajah se main suffer kar sakta hu. Nahi, nahi. Ye apne hi karma hai. Hum duniya mein phanse hain kyon? Swakarma patitam. Ye bahut achha meditation hai. Swakarma patitam. Many places it is there. I am there by my own. Any shloka you remember? Similar? Swakarma patitam. Atmakritam vipakam. Atmakritam. Jo bhi suffering devotee leta hai, sota hai mere hi kuch purane karma te. Lekin Bhagwan itne kripalu hai, actually aapko jo punishment 10 unit hona hai, 1 unit hona hai. Prabhupada ji example dete hai, haath katna hai, uske jagah ek haath mein chota sa kata jayega. To kabhi kabhi chota ek sample de dete hai. भगवान भक्त को बहुत प्रेम से रखते हैं, एट द सेम टाइम सेंटिमेंटल नहीं है. एंड देन उसके बाद हम सफ़र कर रहे हैं, दुनिया में फंसे हुए हैं, एंड वी आर सफरिंग सो मेनी वेराइटीज ऑफ सफरिंग. इट सेज व्हाट
anyonya-janma-maraṇāśana-bhīta-bhītam. आशनक खा रहे हैं, जैसे सुअर है टट्टी खाता है, देख के आपको लगता है क्या खा रहा है, लेकिन सुअर को तो लगता है तो हलवा खा रहा है, उसको तो हेवनली प्लेजर लग रहा है उसको. जैसे हम लोग रसगुल्ला खाते हैं, गुलाब जामुन मिलता है, हम लोग कैसे नाचते हैं, सुअर भी ऐसे नाचता है टट्टी खा के. आप सोचो उसकी हालत, उसको पता नहीं है कितना अच्छा खाना हो सकता है. तो सिमिलरली ये दुनिया ऐसा है विचित्र. भक्तिवेदांत ठाकुर बोलते हैं ना, भगवान आपका दुनिया बहुत विचित्र है. ऐसे माया में फंसे हैं लोग कि बहुत ही गंदा जीवन है, लेकिन उसको भी बड़ा खुशी का जीवन मानते हैं. ये दुनिया का मतलब बड़ा नाटक है. तो ये सब देख के कि देखो लोग कितना गंदा गंदा खाना खा रहे हैं, कैसे लोग मर रहे हैं, अपने को भयभीत हो जाना चाहिए. बिकॉज मैं भी इसके कर सकता हूँ कल. जैसे आप कहीं गए, वहाँ सब लोग बीमार पड़े हैं, आपको भय लगता है भाई मैं बीमार पड़ सकता हूँ. होता नहीं होता, किसी आदमी को कोई भयंकर इन्फेक्शियस डिजीज हो जाती है, जैसे किसी को कोल्ड लगता है, दूसरा आदमी उससे दो स्टेप दूर क्यों रहता है, डर लगता है ना मेरे को भी लग जाएगा. ऐसा तो नहीं आप ऐसे हैं कि आपको नहीं होगा, आदमी दूर रहते नहीं रहते. किसी को कोई बहुत भयंकर बीमारी हो जाती है, दूसरा आदमी उससे दूर रहता है, भाई मेरे को तो बीमारी हो सकती है. होता नहीं होता. तो सेम वे अगर हम देखते हैं कि लोग उल्टे काम कर रहे हैं और सफ़र कर रहे हैं, तो हमको डर लगता है भाई मैं भी उल्टे काम कर सकता हूँ, मैं कोई ऐसा कोई स्पेशल तो हूँ नहीं. तो ये दुनिया बहुत डेंजरस है, ये बहुत ही इन्फेक्शियस प्लेस है. इसलिए कलयुग में कोई तरीका नहीं चलेगा. पिछले युगों में भी आप हरि नाम कर सकते हो, ऐसा नहीं नहीं कर सकते, लेकिन बाकी प्रोसेस भी चल जाते हैं. सत्य का मेडिटेशन चल जाता है, त्रेतों के यज्ञ चल जाता है, द्वापरयुग में अर्चन चल जाता है. कलयुग में कुछ नहीं चलेगा, एक सबसे मोस्ट पावरफुल प्रोसेस खाली वो चलता है, हरि नाम. ऐसा नहीं हरि नाम सत्युग में नहीं चलता, सत्युग में भी चलता है, हर युग में चलता है, बट कलयुग में बाकी प्रोसेस का क्षमता आपको नहीं रहा. दे वेरी वीक प्रोसेस, ओनली सबसे शक्ति सबसे सर्वशक्तिशाली प्रोसेस हरि नाम चलेगा, करेक्ट. बाकी प्रोसेस कलयुग में आपको बहुत जंगल में जाके बैठ कर कुछ नहीं कर पाओगे तुम, और मन बहुत कमजोर है. यज्ञ क्या करोगे, तुम्हें मंत्र जप करना ही नहीं आता, ठीक है, और अर्चन करने के लिए आपके पास ना तो धन है ना सामग्री है, क्या कर सकते हो कलयुग में, कुछ नहीं हो सकता. खाली हरि नाम का प्रोसेस चल सकता है, करेक्ट, दैट इज क्लियर. कलो नास्ति एव नास्ति एव नास्ति एव गतिरन्यथा. इसलिए क्या मेडिसिन कलयुग में देना है, शास्त्र के अनुसार लेना चाहिए. हैं बाकी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन का दुकान क्या चल रहा है, मेडिटेशन बेचते हैं, प्राणायाम बेचते हैं, ये सब कलयुग के लिए क्या करोगे. इससे थोड़े टाइम के लिए मन शांत हो जाएगा, बिकॉज उल्टा काम बंद कर दिया बस, इसलिए उनकी दुकान चल रही है. प्रोसेस बकवास है. कलयुग में ये प्रोसेस एनीवे नहीं चलने वाला, ये मैकेनिकल प्रोसेस ये सब नहीं चलने वाले. कलयुग में ओनली प्रोसेस इज रिकमेंडेड. कलो दोष निदे राजन अस्ति एक महान गुना कीर्तनात एव कृष्ण से मुक्त संग परम भजेत. जस्ट संकीर्तन से ही आप आदमी मुक्त हो सकता है. कलो नाम मात्र न पूजते भगवान हरि, मध्वचारी बोले कलयुग में मध्व हरि नाम ही चलेगा. नाम मात्र न खाली नाम से भगवान की पूजा होनी चाहिए. और है यहाँ भी एक कौन से पुरंदर दास बोले थे, कनक दास बोले हरि नाम वंदे साको, पुरंदर दास बोले, ठीक है. तो इसमें क्यों दूसरे प्रोसेस में क्यों बेवकूफ़ बनना चाहते, क्योंकि बेवकूफ़ बनाने वाले हैं और बेवकूफ़ बनने वाले हैं, उनको पता भी नहीं क्या होना चाहिए प्रोसेस को अडॉप्ट करके. सो दिस वेरी नाइस. द प्रॉब्लम ये है कि पहले हम लोग ये नहीं मानते कि हम पतित हैं, स्वकर्म पतितम. प्रहलाद महाराज बोल रहे हैं हम गिरे हैं और अपने ही कर्म से गिरे. पहले इस चीज़ को मानना बहुत जरूरी है, तब भक्ति शुरू होती है. त्रिनाद अपि सुनीचे ना तरोर अपि सहिष्णुना, भक्ति की शुरुआत तब होती है. जब तक आदमी ये स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है कि गिरा हुआ है, भक्ति कैसे शुरू होगी. जैसे कितना बारी बोल चुके, जब तक पेशेंट एग्री नहीं करता कि डॉक्टर की दवा बीमार है, डॉक्टर दवाई फ्री भी देगा पेशेंट नहीं लेगा, क्यों लेगा उसको, मैं ठीक हूँ क्यों, ठीक है. तो पहले समझना चाहिए मैं शरीर दर्द कर रहा है, मन दर्द कर रहा है, तरह तरह से मैं तड़प रहा हूँ, ठीक है, मैं ये तो क्यों क्यों कर रहे हो, ये तो ज़रूरत नहीं है ना, आत्मा को ये सब की ज़रूरत नहीं है. ये सब हमारे कि दिस इज़ द प्रूफ दैट आई एम सफरिंग इन द मेटल वर्ल्ड. चित्त कृष्ण क्या बोलते हैं भगवद्गीता में, ही सेज दुखालय अशाश्वतम, ये दुनिया इज़ फुल ऑफ सफरिंग एंड इट इज़ टेम्पररी. सो देयरफॉर अ सेन पर्सन स्टार्ट प्रेइंग. प्रहलाद महाराज प्रे कर रहे हैं, एंड वेरी नाइस, नॉट ओनली ही इज प्रेइंग फॉर हिमसेल्फ, ही इज प्रेइंग फॉर अदर्स ऑल्सो. एंड प्रॉपर से समथिंग वेरी नाइस इन थर्ड लाइन,
He says, vaira-maitraṁ. That is the nature of this world. Ah, Prahlad Maharaj is saying, vaira-maitraṁ. Because kya hota hai? Jab, Prabhupada says, even in the movement, when personal ambition comes, devotee ladne lag jayenge. Personal ambition aa gaya bas, kuch nahi. When the ambition is to serve Krishna, just like spiritual world mein, ek nahi, kitne devotees hain? Jyada to log to udhari hai na, shahar mein jyada hote hain, jail mein jyada hote hain. Jail mein jyada hote hain, shahar mein, aajkal to lagta hai, jail mein jyada hote hain, shahar mein jyada hote hain. Theek hai, so then that means, spiritual world mein jyada log hain, karodon, ek ladai nahi hoti shuru, kabhi ek ladai kabhi nahi hoti. Trillions, koi gin bhi nahi sakte, itne bhakt hain, kabhi ek yudh nahi hota, spiritual world mein, kabhi nahi hota. But material world mein itna yudh hota hai, aap blame kar sakte bhagwan ko? Nah. हमारी हम ही लोग हैं क्यों हम युद्ध कर रहे हैं पर्सनल एम्बिशन मेरे को ये बनना है मेरे को ये चाहिए ठीक है लड़ो मारो एक प्रभुपाद जी मजाक करते हो यूनाइटेड नेशंस को देख लो एक फ्लैग है दूसरा फ्लैग है तीसरा फ्लैग है शांति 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 स्कूल में भी जब करते हैं ओम शांति शांति ये शांति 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 बोलने से शांति नहीं आने वाले शांति आने के लिए आपको स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म में आना पड़ेगा देखो ना स्पिरिचुअल वर्ल्ड में एक युद्ध नहीं होता तो मेटल वर्ल्ड में युद्ध होता है कह रहे जैसे बोलते हैं ना अपराध तीन लेवल के होते हैं एक अपराध होता है नज़र से एक अपराध होता है शब्द से एक अपराध होता है फिजिकल स्पिरिचुअल वर्ल्ड में तीनों नहीं होते ना तो नज़र से ना बोलने से ना किसी को हाथ पैर मारने से क्यों बिकॉज देयर ऑब्जेक्टिव इज वन कृष्णा सब खुश हैं एवरीबडी इज हैप्पी एक्चुअली वी आर फ्रस्ट्रेटेड देन एक दूसरे को ब्लेम करते हैं फ्रस्ट्रेशन के लिए अपने कोई गलती नहीं स्वपतम स्व कोई नहीं मानने वाला कि मैं अपने कारण से दुखी हूँ कोई को किसी को कोई दुखी नहीं कर सकता इस दुनिया में भी कोई नहीं कर सकता ये नहीं होता ये भगवान सब आदमी भगवान से सुरक्षित है जैसे प्रहलाद महाराज को हिरण्यकश्यप मारना चाहता था नहीं मार पाया ना सेम वे आप भी आपके कर्म के अनुसार आप भी सुरक्षित हैं उसको तो पर्सनल प्रोटेक्शन थी बिकॉज वो भगवान का महान भक्त है लेकिन हमको भी एक कर्म की प्रोटेक्शन तो है आपका अगर कर्म नहीं है तो आपको कोई कुछ नहीं कर सकता कोई आपको जैसे आपका कर्म अगर शुद्ध है तो कोई आपको छू भी नहीं सकता ठीक है कुछ आपके कर्म है कि दर्द पाना है तो दर्द पाओगे कोई दूसरा आके आपको मार सकता है लेकिन ये ना भागवतम में जब देयर इज एन एविडेंस ऑफ दिस भागवतम में जब गाय बैल थे और गाय बैल को परीक्षित महाराज मार रहे थे सो एट दैट मोमेंट what happens is that, Kali Purush maara tha, to Parikshit Maharaj udhar aate hain, aap poochte hain ki gaay bail ko poochte hain, kya hua, tumko aise chot kisne maari, tumhare teen pair kisne tod diye, kaun hai bhai ye, kisne kiya, because usse statement chahte the, unka talwar already nikal gayi thi, usko maanna chahte the, Kali Purush ko, to bail to badi philosophical actually dharm purush tha, bola bahut mushkil hai ye pata karna ki hum kyon tadap rahe hain duniya mein. कुछ लोग बोलते हैं वो अपने कर्म से सफ़र कर रहे हैं कुछ लोग बोलते हैं तो प्रकृति तरह तरह के रीज़न है एक्चुअली तो उसको समझ आ जाता है परीक्षित महाराज को ये धर्म पुरुष है देखो बहुत डीप चीज़ है एक्चुअली हम सफ़र करते हैं अपने कर्म ठीक है जो आदमी सामने जो आपको दे रहा है वो एक्चुअली ही इज़ द इमीडिएट कॉज बट द रियल कॉज इज छुपा हुआ जैसे आप कभी कभी पैसे देते हैं ना कोई किसी को मारने के लिए सुपारी देते हैं लोग ये दुनिया में सिस्टम है पैसे दे के बट एक्चुअली द फैक्ट इज द पर्सन जो मार रहा है वो तो किसी के बिहाफ में मार रहा है उसको आपसे कोई दुश्मनी नहीं है तो सिमिलरली भक्त को इतना दर्शन हो जाता है वो दुनिया में कोई अपमान कर रहे कोई मान कर रहे उससे बिल्कुल इंडिफरेंट हो जाता है बिकॉज ये तो ही नोज इट इज इमीडिएट कॉज रिमोट रियल कॉज इज माय ओन कर्म मैं अभी किसी जन्म में किसी को अपमान किया होगा अभी मैं अपमानित हो गया बस छोड़ो ही बिकम्स वेरी डिटैच्ड एनीवे उसको इस दुनिया से कुछ लेना नहीं उसको भगवान को आनंद देना है करेक्ट लेकिन शरीर में कभी दर्द होता है कभी मन में दर्द होता है वो इसको अपना ही कर्म मान के छोड़ देता है किसी को गुस्सा नहीं लेता छोड़ो होता है ना दुनिया में कभी गए किसी ने अपमान कर दिया गधे हो किसी ने कभी मान कर दिया किसी ने कभी अच्छा खाना खिलाया जैसे आपका एग्जाम्पल है जड़ भरत का पूरे दर्शन में था जब उसको उसी के भाई लोगों ने पूरा निरादर करके एक बैठ के क्या कहते हैं उन्हीं के खेत में एक रात भर वो बैठ के गाय और खेती की सुरक्षा करता था उसको उससे कुछ मतलब नहीं था उसको वो गुंडे लोग उठा के ले गए
और उसको अच्छा सा खाना खिलाए, ठीक है, कोई मतलब नहीं। उसके बाद उसको उन्होंने बोला बड़ी बलि चढ़ाएंगे, उससे भी उसको मतलब नहीं। टोटली इस दुनिया से वो डिटैच हो चुका था। इस दुनिया का मान अपमान, इस दुनिया का खुशी दर्द सब बराबर उसके लिए, ठीक है। सो आत्मकृतम विपाकम, ठीक है भाई आएगा। सो बट भुंजान आत्मकृतम विपाकम, ठीक है। सो इसमें इस श्लोक में दर्शन, सो वी हैव टू एडमिट फर्स्ट कि वी दुनिया में अपने ही सफरिंग से, एंड दिस वर्ल्ड इज फुल ऑफ सफरिंग, वेरी वेरी, ठीक है। बिकॉज दुनिया में एवरीबडी हैज एन एम्बिशन टू इमिटेट कृष्णा, तो जो आपको मदद करता है उसमें दुश्मन बन जाता है, जो मदद नहीं करता वो अपना दोस्त बन जाता है, करेक्ट। सॉरी, जो मदद करता है वो दोस्त बन जाता है, जो मदद नहीं करता वो दुश्मन बन जाता है, करेक्ट। हम लोगों का मन ऐसे मैत्र वैरी इसी पर लगे हुए। सो देन इज सेइंग प्रहलाद महाराज इज सेइंग प्लीज हैव मर्सी अपॉन अस, दैट शुड बी अवर एटीट्यूड, ठीक है। हैव यू हैव मर्सी अपॉन अस। एक्चुअली प्रभुपाद सेज कृष्णा इज वेरी मर्सीफुल, एंड कलयुग में तरीका है हरिनाम जप करने का। देन प्रभुपाद सेज हरिनाम जप करते हो 10 तरह के अपराध से ध्यान रखो, तब हरिनाम का जप शुद्ध होगा। अभी जो हरिनाम का जप है नाम अपराध जप है, इसका रिजल्ट से ही पता चलता है। अभी इंद्रिय भोग की इच्छा जोर से चल रही है, मतलब आपका जप अभी नाम अपराध जप है। इसे कैसे पता करना भी जप कैसा है हमारा? हम सोचेंगे हम सब शुद्ध नाम कर रहे हैं, ठीक है शुद्ध नाम कर रहे हो तो इंद्रियां क्यों आपकी उछल रही है? हाँ, अभी नाम अपराध ही चल रहा है। जब नामाभास आ जाएगा मन शांत हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेज टोटली मन शांत हो जाएगा, अभी नामाभास में आया, ठीक है ना। आत्मकृतम भक्ति में भी अपने ही से ही आप बढ़ रहे हो, अपने ही से कम हो रहे हो, किसी और पे उंगली दिखा के कुछ फायदा नहीं है। आपका जप अगर नाम अपराध जप होगा तो मन इंद्रिय भोग के लिए आकर्षित रहेगा, जब नामाभास होगा तो सत्वगुण का आभास होगा आपको, शांति मध्यम अधिकारी बन गए। और जब आप शुद्ध नाम करोगे तब आध्यात्मिक आनंद में बहते रहोगे। तो अभी देख सकते हैं, तो अभी क्यों हर दिन पढ़ते हैं? नहीं करो, वो खाली हम एक उपचार की तरह पढ़ देते हैं, नहीं उसको ध्यान लगाओ। 10 को 10 को ध्यान तो भाई ऐसा हो रहा है, मैं नाम जप कर रहा हूँ लेकिन मैं इंद्रियां वश में नहीं आ रही। भक्ति विनोद ठाकुर भी बोले मेन प्रॉब्लम हमारा नाम जप ही है, हमारा जप तो करना ही है, 16 माला जप करना प्रभुपाद जी ने आदेश दिया, कर रहे हैं वो दवाई, लेकिन ढंग से दवाई नहीं ले रहे, इसलिए मन शांत नहीं हो रहा, ठीक है ना। तो क्या करने का भाई, बैठ कर देखो 10 अपराध में तो कौन सा अपराध हो रहा है, देखिए बेटे कौन सा अपराध हो रहा है मेरे से, और उसके वजह से अपराध बंद करो, तो फिर आपको शुद्ध नामाभास का नेक्स्ट स्टेज में जाओगे। जब जप करोगे उसके बाद, ये क्या है ना, मैकेनिकल प्रोसेस नहीं है, ठीक है। जप करते हैं, ध्यान से जप करो, उसमें चेक करो कि 16 शब्द हो रहे हैं, किसी दूसरे से पता कर लो, खुद पता नहीं चलता, खुद आपको कभी पता नहीं चलेगा आप 16 शब्द जप करो, कभी नहीं। बिकॉज तकिया कलाम बन जाता है, तकिया कलाम मालूम है, जस्ट लाइक आई मीन टू से लोग बोलते हैं ना, वो फंस जाता है उनके मुंह में, ठीक है। तो सिमिलरली आपको कैसे पता चलेगा तकिया कलाम है, आपको कभी पता नहीं चलता, किसी और को बोलो या खुद एक मोबाइल में अपना मोबाइल ऑन करके रिकॉर्ड करो अपना जप, आधा घंटा रिकॉर्ड कर लो, उसके बाद फिर चेक करो। कॉन्शियस होना चाहिए, तो जप को तो 16 शब्द ध्यान से जप करो, वो तो आपका एफर्ट है, साथ के साथ तोड़ना नहीं। एक्चुअली जब भी जब 16 शब्द क्यों नहीं जप होते पता है, आदमी जप को ध्यान नहीं दे रहा। अगर ध्यान से जप करेगा तो 16 शब्द जरूर जप करेगा। मे बी 100 में से 5 या 10 लोग होंगे जो 16 शब्द जप करते हैं, बहुत कम लोग 16 शब्द जप करते हैं। हरे कृष्णा राम राम हरे हरे, हरे कृष्णा राम राम हरे हरे, सुना है आपने। एक आदमी था, बोला 1 घंटे मेरा जप हो जाता है, 1 घंटे में। मैंने कहा जप करो तो हरे कृष्णा राम राम हरे हरे, हरे कृष्णा राम राम हरे, अरे बाबा बाकी 16 शब्द किधर गए? उसको मालूम नहीं है, उसको बोलो ढंग से जप करो हरे कृष्णा हरे, उसमें पूरा जो 16 करेगा फिर तकिया कलाम, बिकॉज मन में फंस गया उसके, हरे कृष्णा राम राम हरे हरे हरे, मैं पूरा कर रहा हूँ ना, अरे पूरा कर रहा है तो क्या कर रहा है, इतना सिंपल मंत्र है, उस मंत्र में भी 16 शब्द नहीं, तो मोबाइल में रिकॉर्ड कर लो खुद, पता नहीं। सब लोग हम में से मे भी कितने मदर, हम 15 लोग हैं, 1-2 लोग होंगे जो 16 शब्द कर रहे हैं, 16 शब्द बहुत कम लोग करते हैं, उसको भी पूरा नहीं करते। तो 16 शब्द ध्यान से करो, और ध्यान से जब करोगे पता चलेगा, फिर करेक्ट करना आसान नहीं है। जब करेक्ट करना है बहुत ध्यान से मंत्र को कैसे करेक्ट करें मैंने देखा है, वो मंत्र को आगे रख के जब करते हैं, आगे रखो मंत्र, हरे कृष्ण को एक होता ना चिट्ठी, लगता है कि बहुत सिंपल मंत्र है, आगे रखो और हर एक देख देख के जब करो, फिर करेक्ट होता है। जब एक बार गलत हो गया उसको करेक्ट करना आसान नहीं, तो ठीक है एक तो चीज़। दूसरा चीज़ है 10 अपराध उनको ध्यान से करो, आपको मालूम हो इंस्टेंस बहुत बारी डिस्कस कर चुके हो। जैसे जिसको आध्यात्मिक आनंद आ रहा है जब करने में ना, उसको अपराध में अपराध से डर लगता है।
जिसको मन जब वैसे ही सूखा है उसको अपराध से कुछ फर्क नहीं होगी, कुछ को वैसे ही टेस्ट नहीं है, लेकिन जब हरि नाम में टेस्ट आ जाता है ना, फिर उसको अपराध से डर लगना लगता है, बिकॉज नेक्स्ट दिन उसके जप में टेस्ट नहीं आ रहा, उसको डर लगता है क्या किया मैंने, क्या गलती किया भगवान, कहाँ अपराध हो गया मेरे से। और अपराध ज्ञात भी होता है, अज्ञात भी हो जाता है कभी कभी। अज्ञात अपराध से भी डरना चाहिए, इसलिए जब भक्तों की सेवा करते हैं अज्ञात अपराध चला जाता है। जब आप भक्तों की सेवा करते हैं आपको एक फायदा है, क्या, आपका अज्ञात अपराध चला जाएगा, करें कभी भी। क्यों, जैसे एग्जाम्पल क्या था, रूप गोस्वामी के एग्जाम्पल लिया जाता है ना, फेमस एग्जाम्पल, रूप गोस्वामी लीला स्मरण में थे, लीला स्मरण फाइनल स्टेज होता है, अभी नाम स्मरण दिया आपको, फिर रूप स्मरण होगा, फिर गुण स्मरण होगा, फिर लीला स्मरण होगा, अभी नाम स्मरण दे रहा है, नाम ध्यान से नाम जप करो। लेकिन आज जो बहुत एडवांस भक्त होते हैं वो लीला स्मरण में चले जाते हैं, उनके भगवान, उनके प्रभुपाद जी बोलते हैं टीवी की तरह ऑन हो जाता है, टीवी ऑन हो जाता है, उनका अंदर लीला प्रकट हो जाती है। जैसे आप भगवान के दोस्त हैं तो आपकी वो उनकी कृष्णा की बाली लीला जिनमें खेलने का आपके दिल में प्रकट हो जाता है, बस खेलते रहो, दुनिया चल रही बाहर, अंदर वो खेल रहा है कृष्ण के साथ, करेक्ट, आँख बंद करी सोता नहीं है, वो लीला में चला जाता है, उसको आनंद ही आनंद है। तो लीला स्मरण बहुत एडवांस स्टेज है। रूप गोस्वामी तो खुद मंजरी हैं, रूप मंजरी हैं, वो तो हमेशा उसी में थे, तो वो क्यों विरह होगा उनको, तो भगवान की लीला में रहेंगे। तो एक बार ये क्या हुआ कि उनको एक, एक्चुअली वो गलती नहीं कर सकते, ये तो एक क्या कहते हैं, योग माया का खेल है लोगों को सिखाने के लिए। रूप गोस्वामी अर्जुन भगवद गीता में ये सब गलती नहीं कर रहे, ये तो ना कुछ को ये भी गिरते हैं, अरे कभी भक्त कभी नहीं गिरता, वो कृष्णा का एक लीला रहता है। तो क्या होता है कि रूप गोस्वामी लीला स्मरण में थे और हंस रहे थे बहुत खुशी से, एक लंगड़ा सामने से निकल जाता है और लंगड़ा सोचता है मेरे पे हंस रहे थे, उसको बड़ा दर्द हो जाता है, भक्त था, तो रूप गोस्वामी का लीला स्मरण टूट जाता है, तो रूप गोस्वामी बहुत व्याकुल हो जाते हैं, क्या हुआ, क्या गलती हुआ मेरे से, क्या हुआ, तो अपने भाई के पास जाते हैं, बड़े भाई सनातन गोस्वामी के पास, क्या करूँ मैं, लीला स्मरण बार बार कोशिश कर रहा हूँ, इतनी आनंद में लीला चल रही थी और वो सब, जैसे हमारे तो स्वप्न चलते हैं, उनकी लीला चल रही है, हमारे भी होता है स्वप्न, इतना अच्छा स्वप्न आ रहा था, फिर सोया वो स्वप्न चला गया, हैं फिर से वो स्वप्न चला, फिर नहीं आ रहा स्वप्न, कभी कभी सेम स्वप्न आ जाता है, फिर कभी कभी नहीं आता। तो लीला स्मरण रहते हैं, तो फिर बोला क्या करें, तो उनके भक्त ने बोला, भाई ने बोला कि आपसे कुछ अपराध हो गया। अरे मैंने कॉन्शियसली कोई अपराध नहीं किया किसी भक्त को, बिकॉज भक्त तो दासो दासान उदासा मूड में रहता है, वो कैसे अपराध करेगा, नहीं मेरे से अपराध नहीं, तो अपराध तो हुआ है तुमसे, तुम पता करो कैसे, कोई फेस्टिवल रखो सबको बुलाओ, जो नहीं आएगा मतलब वो गुस्सा है आपसे, उन्होंने फेस्टिवल किया वो लंगड़ा नहीं आया, तो उनको पता चल गया लंगड़े के घर में गए भी, तुम क्यों नहीं आए, नहीं आप ऐसे हंसते हो मेरे से, हाँ मैं लंगड़ा हूँ क्या करूँ, जन्म से लंगड़ा हूँ, हंसते क्यों मेरे पे, इतना घमंड है तुमको। तो बोला नहीं तुम पे नहीं हंसा था, मैं तो कुछ लीला सोच रहा था। तो फिर उन्होंने अपराध को क्लियर किया, फिर बैठे, लीला स्मरण आ गया, ठीक है ना। तो जब भक्त को प्रभुपद का किताब पढ़ने में आनंद आ रहा है, जप करने में आनंद आ रहा है, भगवान का दर्शन करने में आनंद आ रहा है, ये भगवान की जितनी भी इस दुनिया में कृपा है उसको वो, ये भगवान की कृपा है ना, महाप्रसाद गोविंदे नाम ब्राह्मण वैष्णव, ये सब कृपा है भगवान की, एक्चुअली ये भौतिक चीज़ें हैं, लेकिन कृष्ण की कृपा से इनमें हमको मर्सी मिलता है। तो इनका दर्शन करना, इनमें विश्वास करना भगवान बंद कर सकते हैं। इससे पता हाथी माता मतलब जैसे हाथी आपके बगीचे में घुस जाए, जितना आपका मेहनत है एक मिनट में ख़त्म कर देगा, करें। तो इसलिए बोला गया है अपराध से आदमी को थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। और सबसे बड़ा अपराध दसवें से है भगवान के नाम के शक्ति पे पाप कर्म करना। जैसे जय जगाई मदाई का एग्जाम्पल दिया जाता है, उनसे गलती हुआ था, लेकिन अनजाने में गलती हुआ था, लेकिन जब वो चैतन्य महापुरुष के शरण में आए, उन्होंने चैतन्य महापुरुष से बोला हमको माफ़ कर दीजिए, वो फेमस इंस्टेंस के बाद चैतन्य महापुरुष ने बोला एक कंडीशन पे, कि तुम दोबारा पाप नहीं करोगे, करेक्ट। तो हम भी दीक्षा लिए हैं, कृष्ण का शरण लिए हैं, कंडीशन दिए थे कि दोबारा पाप नहीं करेंगे, कोशिश करना चाहिए बहुत सिंसियरली कि वो नहीं होने लगा।